नमस्कार। उत्तराखंड विज्ञान शिक्षा अनुसंधान केंद्र में आपका स्वागत है। हम लोगों का एक कार्यक्रम है जिसके माध्यम से हम जो व्याख्यान हैं उन विभिन्न व्याख्यान को हम उसका इलेक्ट्रॉनिफिकेशन करके उनका ई कंटेंट जनरेट करना चाहते हैं, और इसके लिए हमारे विभिन्न विषय विशेषज्ञ पूरे जो राज्य से हैं और राष्ट्रीय स्तर के वैज्ञानिक हैं उनको हम यहाँ पर आमंत्रित करते हैं। उनके द्वारा ये व्याख्यान दिए जा रहे हैं, और इसका अभिप्राय यह है कि ये इस प्रदेश के कोने कोने में हम विद्यार्थियों के पास ले जा सकें, ताकि ये चाहे मोबाइल के माध्यम से हो, चाहे उनके हैंडहेल्ड डिवाइसेस में हो, कंप्यूटर्स में हो, ये उसको देख भी सकें और इसके द्वारा विज्ञान के प्रति अभिरुचि जागृत हो सके। मैं आपका बहुत स्वागत करता हूँ। गुड मॉर्निंग। आज हम एक विषय पर बोलने जा रहे हैं, जैसे कि चेंज इन कंसंट्रेशन इन द एटमॉस्फेयर ऑफ सम एलिमेंट्स विच हैव वेरी बैड इंपैक्ट ऑन द हेल्थ ऑफ ह्यूमन बीइंग, एनिमल्स एंड एज वेल एज प्लांट्स। दिस एटमॉस्फेयर इज नोन एज पोल्यूटेंट एटमॉस्फेयर। इवन a Greenpeace report has said that a change in the atmosphere to the extent of 0.01% has a great impact on Earth's ecological system. This has such a severe impact, day by day this impact is on the rise. And an analytical report of World Bank has said that in India per day the outdoor pollution is taking tolls to the extent of 3,100 lives per day. Say in other words, it is 1.2 million per year, which is very much exorbitant, and we are on the rise year by year. This needs a meticulous approach to check this, and through this presentation I will analyze the situation and endeavor to find out some of the solutions as to how we can have a check on it. Okay, please. Yes, the growing toxic effects of air pollution by fossil fuels, we will analyze it in a very meticulous way. So let us start. Okay, now let us know the contribution of fossil fuels in the atmosphere. The report says that approximately 78% of global warming is energy related emission of carbon dioxide, of which 42% is result of fossil fuel. Fossil fuel as a source of energy is used for coal for power generation, transport means whatever vehicles we are using on road, on lines for loading, etc. These are totally covered under the transport sector, and recently it has gone up to such an extent that the pollution is spreading day by day to the unbearable extent. The president of SIAM, Society of Automobile Manufacturers Association, Dr. Abhay Firodia, has said that during the year 2000 we have been able to produce just 5 million vehicles during the total year in 2000, which has gone up to the tune of 26 million during the period of 1 year ending March 17. So this tremendous increase has a potential percentage, say about 80% is of two-wheelers, which are responsible for contributing 66%
of hydrocarbons in the atmosphere. So transport sector is also contributing a lot for deteriorating the situation in the atmosphere. Next is natural gas. Natural gas is also sourcing from the wells as we are procuring other fossil fuels. It is also one of that category. So if you go on analyzing in such a way, the principal pollutants which are sourced from the different natural and anthropological sources contribute to the atmosphere a lot in such a way which has six principal constituents like carbon monoxide, ground level ozone, lead, sulfur dioxide, particulate matter, nitrogen dioxide, and carbon monoxide. These have siphoned their effect on our health in different way. You see, an average adult inhales and exhales about 5 to 7 liters per minute of air, say, in other words, about 11,000 liters per day of air, retaining its oxygen, 5% oxygen out of total 20%, and more pollutants in the air means more retention in the body, which play ultimately havoc to the human health, to the animals, as well as to the health of plants also. If you go on analyzing a little in such a way, it has short-term as well as long-term impact on our body. If we look into the carbon monoxide, which is very, very mere presence in the atmosphere, say to the extent of 2 to 4 ppm level, which has a different role for our health. Similarly, ozone, lead, sulfur dioxide, and particulate matter, nitrogen. Little short-term impact has a headache, nausea, irritation in our eye, nose, throat, respiratory system, and infections in all that. And it is a temporary phase. The persons who are earning his livelihood beside the road or the roadside or in a mall where the generating sets are polluting atmosphere and such failure of lights, so they have a long-term impact. They have to spend there throughout the day in such an atmosphere. They develop cardiovascular diseases, lung cancer, chronic respiratory infections, nerve system disorders, etc. So if we analyze this, the particulate matter, which plays a vital role for our atmosphere, because these particulate matter are having aerodynamic diameter of different sizes, composing from different type of chemicals, compounds, which are present in the atmosphere, created by different activities. So these can be classified into liquid and solid droplets of different weight and sizes emitted in atmosphere by diesel soot, unburned fuel which we use in our automobiles, and similarly the secondary factor which are involved are physicochemical transformation of the primary type of pollutants converted in by the volatile organic compounds reaction in between. So as nitrates and sulfates, volatile organic compounds, and polycyclic
aromatic hydrocarbons, etc., these have their different impact on our health long term as well as short term. So let us see what is the respirable suspended particulate matter in the atmosphere which has a severe impact on our health. अगर आप देखें बहुत ज़्यादा सूक्ष्म कणों को अगर देखते हैं ऊपर से देखें तो एक स्केल में जो इंडिकेट किया हुआ है दैट स्टार्ट्स फ्रॉम 0.05 माइक्रोन्स टू 50 माइक्रोन्स एज यू नो 1 inch इज इक्वल टू 25,400 माइक्रोन्स अगर आप अपने सिर के बाल को देखते हैं तो इसकी जो मोटाई है वो 100 माइक्रोन्स के करीब है और अगर पिन का जो हेड अगर आप देखें तो इसकी जो मोटाई होती है पिन के हेड जो अपॉइंटेड पोर्शन जो होता है उसकी मोटाई जो है वो 50 माइक्रोन्स होती है और आप छोटे करते जाएं उसको तो जो सेल होता है सेल की जो है बॉडी में ब्लड सेल्स की दैट कम्स टू द ट्यून ऑफ 10 माइक्रोन्स तक आ जाती है फिर 5 माइक्रोन बैक्टीरियाज वगैरह में आ जाती है 1 mm तक माइक्रोन तक बैक्टीरिया वगैरह कवर कर जाती है आरबीसी एंड इसका 1 to 5 mm माइक्रोन तक आ जाता है जो वायरस है वो 0.1 माइक्रोन में आ जाता है और उससे जो सबसे छोटा पार्टिकल उसमें जो हमारे उसमें बॉडी में जो कवर होता है दैट इज नोन एज मॉलिक्यूल वो 0.01 माइक्रोन्स में कवर होता है अब अगर पर्टिकुलेट साइज को अगर हम देखें पर्टिकुलेट साइज को हमारे जैसे बॉडी के ऊपर जिस तरीके से इंपैक्ट करता है हमारी बॉडी में जो पोर है पोर्स हैं अगर फेस को ही लें इट कवर्स अबाउट 20,000 पोर्स जो टोटल बॉडी में जो हमारे छिद्र होते हैं वो कवर 50 लाख के करीब 5 million छिद्र होते हैं और फेस सिर्फ फेस ही फेस को आप लें तो ये जो है लगभग 20,000 छिद्र होते हैं और जिसके छिद्र की जो एक छिद्र की जो पोर साइज होता है वो एवरेज तकरीबन 30 माइक्रोन का होता है इसका मतलब जो पर्टिकुलेट साइज जो है अगर हम देखें तो अगर 10 को भी दें जो जिसका जो पैरामीटर में 10 पैरामीटर जो है माइक्रोन्स का जो रखा है ये हमारे बॉडी को इस तरीके से इंपैक्ट करता है कि हमारी स्किन में ये पेनिट्रेट बड़ी इजीली कर जाता है जहां तक श्वास के साथ जाता है इस श्वास के साथ ये जो ये दीज आर नोन एज थोरैकिक पार्टिकल्स का मतलब ये कि हमारे जो है नाक में या कान में इसके थ्रू प्रवेश तो कर जाता है सांस में लेकिन ये जो है हमारे छाती के ऊपर पोर्शन तक या कुछ ब्लॉकेज जो है ये नाक और कान के हेयर्स के थ्रू उसको ब्लॉक कर दिया जाता है ये ज्यादा डैमेज नहीं करता नाउ कम टू द कोर्स फ्रैक्शन ये 2.5 to 10 माइक्रोन्स तक का जो है ये हमारे कुछ नीचे पोर्शन तक लंग्स तक का प्रवेश कर जाता है नाउ नेक्स्ट कमिंग इज पर्टिकुलेट मैटर ऑफ 2.5 माइक्रोन्स दिस इज नोन एज फाइन पर्टिकुलेट्स ये जो है हमारी डीप बॉडी में लंग्स के डीप पोर्शन में ये इम्पैक्ट करता है और इसकी वजह से COPD जो प्रॉब्लम्स हैं लंग्स की जो प्रॉब्लम्स हैं यहाँ आनी शुरू हो जाती हैं नौ कुछ रिसर्च अभी ज़्यादा इस फील्ड के बाद अल्ट्राफाइन के ऊपर भी हुआ है अल्ट्राफाइन एक हमारे जो है डायरेक्टली ये टू द एक्सटेंट ऑफ हमारे ब्लड के जो है ब्लड स्ट्रीम में डायरेक्ट अटैक करता है जिससे हमको CVDs वगैरह की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो गई हैं हार्ट की प्रॉब्लम्स ज़्यादा इसी की वजह से आ रही हैं कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस जो हैं ये इसी की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से भी एनालाइज करता हूँ थोड़ा सिचुएशन में अब आप देखेंगे मैंने जो है पर्टिकुलेट मैटर को मैग्नीफाइड उसमें दिया है न्यूमरस नेचुरल एंड एंथ्रोपोजेनिक पर्टिकुलेट मैटर्स ऑफ डिफरेंट एरोडायनेमिक डाया हैव डिफरेंट बायोलॉजिकल टॉक्सिक इफेक्ट्स डिटरमिन्स द एंट्री एंड एब्जॉर्प्शन पोटेंशियल इनका अलग अलग जो साइज के हिसाब से इनका बॉडी के ऊपर हमारी डिफरेंट इम्पैक्ट होता है और उसी इम्पैक्ट की वजह से ही हम सफ़र करते हैं एनिमल्स में भी प्रॉब्लम इसी वजह से आती है वेजिटेशन जो है वेजिटेशन भी इसी से इफेक्ट होता है पर्टिकुलेट मैटर ऑफ मोर देन 10 माइक्रोन्स आर ट्रैप्ड इन नोज एंड थ्रोट
and next is particulate less than 10 microns have tendency to penetration and deposit on the extra thoracic triobronchial region. ये ऊपर की छाती के जहाँ श्वास नली में कह लें, गले में कह लें, इससे यहाँ पे डिपॉजिट होना शुरू होता है. एंड पर्टिकुलेट मैटर ऑफ लेस देन 2.5 माइक्रोन्स कैन रीच एयरवेज एंड एलोवियली. ये ज़्यादा डीप इंटीरियर में जाकर के ज़्यादा. नाउ पर्टिकुलेट साइज ऑफ 100 नैनोमीटर दैट इज टू द ट्यून ऑफ 0.1 नैनो माइक्रोन्स, ये इन्हेंस्ड टॉक्सिसिटी हमारे इसमें पैदा करता है, जिसकी वजह से ये आसानी से हमारे ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम में प्रवेश कर जाता है. वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है, ये इसी की वजह से जब ये एटमॉस्फेयर में जब ये सेचुरेशन नहीं होते, कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो एटमॉस्फेयर में तो पर्टिकुलेट मैटर्स क्रिएट तो हो गए हैं, लेकिन ये जो है ये किसी से ना तो रिएक्ट कर रहे हैं ना कुछ, वो कुछ अनसेचुरेटेड टाइप के होते हैं. दे हैव वेरी वेरी इजी असेस टू हैव ए सेचुरेशन विद अदर टाइप ऑफ अनसेचुरेटेड एलिमेंट्स. और उसमें क्या होता है, वो पैदा कैसे हैं, जैसे कि थर्मल ट्रीटमेंट प्रोसेसेस लाइक कंबस्चन इन द इंटरनल कंबस्चन ऑफ व्हीकल्स, गैसिफिकेशन, इंसिनरेशन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स प्रोड्यूसेस कार्बोनेसियस एंड हाइड्रोकार्बन रिच प्रोडक्ट्स. जितने भी हम फैक्ट्रीज में गैसिफिकेशन पर्पस के लिए जो हम कोल का इस्तेमाल करते हैं पावर जनरेशन के लिए, ये सब जो है इसी तरीके का वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है इससे एटमॉस्फेयर में पैदा होते हैं, और उससे ज़्यादा जो है वातावरण में दूषित ज़्यादा गिना जाता है. और इसके अलावा इसमें होता क्या है, जो प्रिंसिपल फैक्टर्स जो इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं लोअर पैराफिन्स C1 to C4, ज़्यादा इन्वॉल्व लोअर पैराफिन्स होते हैं, और इसमें एल्केन्स होते हैं जैसे C2H4, C2H6, ये जो है CN, उसकी वैलेंसी गिनी है हमने. एंड ओलेफिन्स है, एल्डिहाइड्स है, वाइड रेंज ऑफ एरोमेटिक्स है लाइक बेंजीन, टोलुइन, नेफ्थलीन एंड ड्रेडेड पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स. पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की परसेंटेज बहुत ही कम होती है. जैसे मैंने आपको शायद जिक्र किया हो, ये वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, ये एटमॉस्फेयर में टू द एक्सटेंट 4 to 5 PPM लेवल तक होते हैं, जबकि जो इसकी जो पीएच की जो परसेंटेज है, जबकि ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हैं, ये वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के सिर्फ 1% उसमें होता है, 1% प्रेजेंस इन VOCs विच प्लेज हैवॉक टू अवर हेल्थ हमारे. और इसमें होता क्या है मेन, जैसे टार एंड सूट्स, आपने नोट किया होगा अगर मैं, जैसे पंखा आप चलाते हैं तो पंखा सारा साल चलता है, उसके कोनों में एक डिपॉजिट काले रंग का डिपॉजिट हो जाता है, दैट इज नोन एज सूट. ये अट्रैक्ट होता है एटमॉस्फेयर से और ये डिपॉजिट इस तरीके से, इसकी परसेंटेज बहुत ज़्यादा कम होती है. रोड साइड में आपने देखा होगा, रोड साइड में तार पोल्स वगैरह जैसे रोड बनती है, तो उसमें जो है इसी तरीके की ज़्यादा पीएच की जो परसेंटेज है वहाँ पर रिच होती है, एंड दैट इज नोन एज वेरी वेरी डेंजरस टू द एटमॉस्फेयर. और इसी कॉन्टेक्स्ट में ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन हैज सेट लिमिट ऑफ पीएच एज 0.1 माइक्रोग्राम पर 10 आवर पर क्यूबिक मीटर. दिस इज द रिकमेंडेड लिमिट ऑफ दिस. जैसे रोड साइड में जैसे कोई चारकोल का ऐसे काम होते हैं, तो लोगों को प्रिकॉशन लेने चाहिए कि उस एटमॉस्फेयर में अपने आप को ज़्यादा एक्सपोज ना करें. अब हम ओवरऑल सिनेरियो को अगर हम देखें, तो जो लेटेस्ट वर्ल्ड रिपोर्ट है एनवायरमेंट परफॉर्मेंस को अगर हम देखें, तो दैट इज परफॉर्मेंस इंडेक्स्ड बाय कोलंबिया यूनिवर्सिटी सेज इंडिया स्टूड 4th मोस्ट पोल्यूटेड कंट्री इन द रैंक ऑफ 180 बीइंग एट 174 77. दिस इज नाउ ऑफ कोर्स अगेन डिटेरियोरेटेड सिंस इट्स पोजिशन वॉज 141 इन 2016. द पोजिशन दस द पोल्यूशन हैज़ टू बी
pollution has to be reduced today to reduce the burden of diseases. Okay? अब आप दूसरे उसमें देखें, अगर आप वर्ल्ड सिनेरियो देखें तो अभी जिस तरीके से ये इसको एनालाइज किया है, इसमें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो कंट्रीज की कैपिटल्स को किया, तो हमारी जो कैपिटल है उसको इन्होंने दो या तीन पैरामीटर्स रखे हैं जिसके थ्रू इन्होंने कंट्रीज को एनालाइज किया है कि कहाँ पर कैसा पोल्यूशन की स्थिति है. जैसे मैंने ये बताया है 2016 में 141st पोजीशन हुई है, और जबकि अब जो है ये 177th पोजीशन हमारी आई है. इन्होंने कुछ चीज़ों को पैरामीटर रखे हैं. अब मैं ऊपर से जैसे करते हैं दिल्ली बीजिंग पीटर्सबर्ग एंड स्टॉकहोम, ये हमने चार सिटीज इसमें लिए हैं. इसको हमने इन्होंने जो किया है मेन जो एवरेज लिया है दैट इज पर्टिकुलेट मैटर ऑफ एरोडायनेमिक डायर 2.5 माइक्रोन. ये यहाँ की स्ट्रेंथ जो है, जो कंसंट्रेशन है वो 122 की पाई गई. दिस इज एक्सेसिव जो लिमिट, जो इसकी लिमिट है इंटरनेशनल वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो रिकमेंड करी है दैट इज 10, और उसको अगर हम एग्जेम्प्ट कर देते हैं वी आर स्टिल ओवर द टारगेट ऑफ 112, विच इज एज गुड एज इक्वलेंट. वी आर लिविंग इन एन एटमोसफियर वेयर वन पर्सन इज टेकिंग 19 sticks of cigarette per day. We are facing the pollution. Delhi people are suffering the pollution to the extent of one person who is taking poison through cigarette smoking by 19 sticks in a day. And with that analytical approach by the World Health Organization, they have calculated that if one is suffering in such a way to this extent, his reduction in life is expected to be 82 months if an average life is taken as 76 years. Now similarly, Beijing, that is 56. After exempting the safer limit, they are at 46 and it is 8. And still they people are having to the tune of reduction of life to the 34 months. Now Petersburg, they are very very safe. They are maintaining their system very neat and clean. Their pollution is very low. So to the extent of 10, they are within the safe limit. After exempting, their environment is very nice and very clear. So Stockholm, that is 6. There, of course, the people are also using vehicles. They are also maintaining power generation. Despite of that, their tight clutches of discipline and tight clutches of rules and regulation, they people are very much safe. But ultimately, who is responsible for this dismayed state of affair? Whether we? Definitely, some sort of regulations we are, of course, adopting. But somewhere, something is definitely wrong. Even then, World Health Organization has given a very unequivocal directions that India can sustain a very good situation still. अभी भी हमारे पास ऐसा मौके हैं, हम उसको जो है अपने pollution को बहुत अच्छे ढंग से reduce कर सकते हैं. पर कैसे? अगर हम दूसरे countries के analyze करें तो आप ये देखें, उन्होंने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वार्न किया है अगर हम इस तरीके से अडॉप्ट करें अपने सिस्टम को कि ग्रीनरी बहुत ज़्यादा पैदा करें, अपने व्हीकल्स को कंट्रोल इन दी सेंस कि उसके पोल्यूशन के लिए नॉर्म्स को बहुत ज़्यादा जो पोल्यूशन नॉर्म्स हैं उसको स्ट्रिक्टली इम्पोज करें, तो ऐसी कोई वजह नहीं है दोबारा से हम पीटर्सबर्ग या स्टॉकहोम की तरह अपने आप को इम्प्रूव कर लें. अगर हम एनालाइज करें थोड़ा सा इसको, तो कनाडा में इसमें पर कैपिटा ट्री की जो पेड़ों की संख्या है 8600 के करीब है पर कैपिटा, एक इंसान के ऊपर इतने पेड़ वहाँ पे हैं. चाइना में 152 के आसपास हैं, और इंडिया में वहाँ पर अभी सिर्फ 28 पेड़ एक आदमी को रिप्रेजेंट करते हैं. तो इट मीन्स अगर उन्होंने कहा हम ग्रीनरी को बहुत ज़्यादा डेवलप करें और दूसरी तरह से पोल्यूशन एमिटिंग सोर्सेज जो हैं उनको हम कम करें, तो हमारी सिचुएशन ये इम्प्रूव ना हो, ऐसा कोई रीज़न नहीं है. अगर देखें तो इनविजिबल किलर के रूप में हमारे पास ये पोल्यूशन आ रहा है. इसमें 36% जो है
ये लंग्स प्रॉब्लम, लंग कैंसर के रूप में हो रही हैं। 34% लोग जो हैं ये स्ट्रोक्स की वजह से परेशानी है, और 27% हार्ट डिसीजेस जो है। एंड द ट्रेंड्स ऑफ डिटेरियोरेटिंग एयर क्वालिटी इन द नेशनल कैपिटल इज रिपोर्टेड टू बी ए सीरियस कंसर्न ऑफ फ्यूचर जनरेशन। लेटेस्ट रिसर्च रिपोर्ट रिवील्ड दैट लंग कैपेसिटी ऑफ इंडियन चिल्ड्रंस आर 30% लोअर देन दैट ऑफ काउंटर पार्ट इन अमरीकन्स, यूरोपियंस एंड चाइनीज, मेकिंग दैम हाईली वल्नरेबल टू डायबिटीज एंड कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस। अभी एक चेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट ने अपनी एक रिसर्च रिपोर्ट में कहा है कि दिल्ली में 4.4 मिलियन स्कूल गोइंग चिल्ड्रन जो हैं उसकी 50% आबादी इस पोल्यूशन की वजह से इतना ज़्यादा प्रभावित हो गई है कि उनकी प्रॉब्लम्स, लंग्स प्रॉब्लम जो है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम जो हैं, दैट हैज़ गॉन टू द एक्सटेंट ऑफ इरिपेरेबल स्टेज, इसको रिकवर करना मुश्किल हो सकता है। तो इसलिए जो है पोल्यूशन का जो है ये जिस तरीके से स्प्रेड हो रहा है इनको चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसमें वल्नरेबल सोसाइटी कौन से हैं, ससेप्टिबल ग्रुप्स कौन से हैं, सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, एल्डरली इंडिविजुअल्स हैं, सीनियर सिटीजन्स, इंडिविजुअल्स विद प्री एग्जिस्टिंग क्रोनिक डिसीजेस, एक्सपेक्टेंट मदर्स। रिसर्च स्टडीज रिवील्स दैट इफेक्ट ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम कॉजेस क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीजेस, COPDs। COPDs क्या है? COPDs जो है जैसे हम श्वास लेते हैं, श्वास लेने में हम जैसे ऑक्सीजन हमारे बॉडी के अंदर जाती है और हम ऑक्सीजन को हमारे बॉडी यूज करती है, ऑक्सीजनेट सारी बॉडी को करती है, सारा यूज करने के बाद ये हमारी कार्बन डाइऑक्साइड एज बाई प्रोडक्ट विद सम ऑक्सीजन ये बाहर आती है। जब ये बाहर आती है कुछ रिटेन कर ली जाती है, कुछ बॉडी अपने अंदर रिटेन कर लेती है, लेकिन जब जितनी बाहर निकलनी चाहिए वो उतनी अगर बाहर नहीं निकलेगी, इस इट मीन्स जो लंग्स के पोर्स हैं, पोर्स के बीच में हमारे जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो डिपॉजिट हो गए हैं, वो एक इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन के प्रोसेस के लिए बैलूनिंग का जो काम कर रहे हैं वो प्रॉपरली नहीं कर पा रहे हैं, बाहर नहीं उसको छोड़ पा रहे हैं, तो वो अंदर तो जाता पूरा लेकिन बाहर आउटपुट पूरा नहीं आता, तो उसकी वजह से लंग्स की प्रॉब्लम, जिसको हम श्वास चढ़ना बोलते हैं, लंग्स की प्रॉब्लम ये शुरू हो जाती हैं। स्किन डिसीजेस इसी से हैं, पोल्यूशन से ही स्किन डिसीजेस बहुत ज़्यादा हैं। कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस ये बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जैसे मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया है। हाउ पोल्यूशन इलिप्स अवर हेल्दी लंग्स, नेशंस किलर नंबर 4 इज कॉल्ड क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीजेस, जैसे मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया है। हेल्दी लंग्स आर इलास्टिक, इन्फ्लेशन ना इन्फ्लेटिंग एंड डिफ्लेटिंग लाइक बैलून्स, टेक ऑक्सीजन एंड रिमूव कार्बन डाइऑक्साइड। रिसर्च स्टडी सेज दैट विद द COPDs द इलास्टिसिटी इज इरोडेड एंड कंप्लीट प्रोसेस ऑफ इन्फ्लेटिंग एंड डिफ्लेटिंग सफर्स। एंड रीसेंट स्टडीज रिवील्ड दैट द प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर टू पर्टिकुलेट मैटर्स कॉज्ड बाई व्हीकुलर एग्जॉस्ट for the possibility of generating type 2 of diabetes because they develop insulin resistance which is considered as precursor to diabetes. Okay, now the studies also shown that the rise in black carbon in the fine dust is rising enormously, which is bringing 20% or even more pigment on our spot, like faces, and creating 4% more laughter lines on the faces. It is the symptoms are, but these are not immediately known. Its effect is noticed after a long spell of time when one person observes that his age is not that much, but his face is showing he is growing old very early, in the early stage. So the symptoms are surface usually when damages due to COPDs and other skin problems are come up. Now students, I should tell you one thing more very interesting for you. You can test yourself
the vital capacity force of your lungs at your home yourself. What you have to do? आप घर में जैसे हैं, आपको पता नहीं लगेगा आप किस एटमॉस्फेयर में जैसे भी रहते हैं, बाहर आते हैं, आप 6 महीने में, साल में अपने आप ही इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। आप क्या करें, एक स्केल लीजिएगा, स्केल के ऊपर एक मोमबत्ती रखिएगा, मोमबत्ती की हाइट जो है वो आपके मुंह के बराबर की, हाइट के बराबर की होनी चाहिए, और उसको इस तरीके से रखो कि उसमें एक माचिस से फ्लेम को स्टेबल होने दो जलने के बाद। जैसे ही वो स्टेबल हो जाए तो आप अपने मुंह में पूरा अपना पूरा ऑक्सीजन खींचो, श्वास पूरा जितना आप ले सकते हो वैसे लो। लेने के बाद क्या करो, आप बगैर अपने होठों को दबाए हुए अपने मुंह, खुले मुंह में ही जितना आप नॉर्मल में श्वास लेते हैं, पूरे फोर्स के साथ उसको जो है 6 इंच दूरी पर रखने के बाद फ्लेम को कोशिश करो पूरी। जब आप पुश करोगे तो मोमबत्ती बुझ जाएगी। अगर वो बुझ जाती है तो कॉन्ग्रेट्स टू यू, बधाई हो, ये आपकी जो है ये, अगर वो बुझ जाती है तो आपकी जो लंग पावर जो है वो बिल्कुल नॉर्मल है, आपको कोई वो नहीं है। किसी के 2-3 बार रिपीट करो, कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कंफ्यूजन में या कभी उसमें, 2-3 बार रिपीट करो आफ्टर एन इंटरवल ऑफ 2-3 मिनट्स, जब स्टेबल हो जाए तब आप करो। और अगर वो नहीं बुझती है तो इट मीन्स थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, आप किसी चिकित्सक से इसके बारे में विचार विमर्श कर सकते हैं। अब आप देखिए इसी चीज के बारे में कि क्या सिचुएशन चल रही है, डॉक्टर नरेश त्रेहन, आपने सुना होगा, एक वर्ल्ड फेमस इंडिया के हार्ट के जो सर्जन हैं, उन्होंने क्या किया, वो भी अध्ययन करते रहते हैं इसके बारे में, उन्होंने देखा कि दिल्ली में सिचुएशन क्या है, उन्होंने क्या किया कि दो पिक्चर्स ली हैं ड्यूरिंग द ऑपरेशन। फर्स्ट उन्होंने लंग्स के ऑपरेशन की फोटो ली है, एक 55 साल का जो है वो हिमाचल से एक आदमी की ली है, वो आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में, और एक 52 साल के उम्र के आदमी की ली है जो कि दिल्ली में है, उसका ऑपरेशन करते हुए उन्होंने ये दोनों की फ़ोटो ली है। अब आप अपने आप देखिएगा कितना डिफरेंस है दोनों में, एक आदमी का जो दिल्ली में है उसके लंग्स की पोजिशन क्या है, और जो लेफ्ट साइड में है आपके उसकी पोजिशन क्या है, तो आप अपने आप समझ जाएंगे। संदेश देना एक डॉक्टर का, एक मेडिकल एक्सपर्ट का, एक रिसर्च साइंटिस्ट के नाते ये था कि भाई समझ जाओ, ये स्थिति ऐसी ना आ जाए कि कंट्रोल से बाहर हो जाए, दिल्ली में लोगों की स्थिति ये चल रही है। तो यही नहीं, स्किन का भी ऐसा ही है, एयर पोल्यूशन जो है ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। एयर पोल्यूशन क्रिएटेड बाई व्हीकुलर एमिशन कंटेनिंग पर्टिकुलेट मैटर, पर्टिकुलरली नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स एटसेट्रा, प्ले हैवॉक टू अवर स्किन। जैसे मैंने बताया है ये स्किन में बड़ी जल्दी एंटर कर जाते हैं क्योंकि इनका साइज बहुत कम छोटा होता है, और पोर साइज हमारे स्किन का वो 30 के करीब होता है, ये हमारे स्किन के पोर साइज से 10वें हिस्से से भी कम होते हैं, बड़ी इजीली पेनिट्रेट कर जाते हैं। जो सैचुरेशन जिनकी अनसैचुरेटेड होते हैं स्किन के अंदर एंटर करने के बाद, जब वहाँ पर ये रिएक्शन कर करके सैचुरेट होते हैं वहीं सेटल हो जाते हैं, तो वो अल्टीमेटली क्या करते हैं, ज़्यादा होने के बाद क्या होगा, इरीटेशन क्रिएट होगा, इरीटेशन के साथ साथ इसमें स्वेलिंग भी हो सकती है, और ये स्टेबल होने के बाद अंदर परमानेंट अगर हो गए तो ये आपको डिफरेंट तरीके से कैंसरस का रूप भी ले लेते हैं। आपने ये देखा चेहरे के ऊपर जो है झुर्रियाँ, ये सिर्फ यही इसी वजह से है कि पर्टिकुलेट मैटर में ज़्यादा एक्सपोज्ड है, ये कहीं ओपन धूप में या इधर एटमॉस्फेयर में ज़्यादा रहते हैं थ्रू आउट द पोल्यूटेड एटमॉस्फेयर, तो उसकी वजह से इनकी स्थिति। हाथों का देखिएगा आप, सिमिलरली लेडी है 60 ईयर ओल्ड है, जबकि एक नॉर्मल लेडी का 60 ईयर ओल्ड का इतना ज़्यादा फेस के ऊपर, क्योंकि ये रोड साइड में काम करती हैं तो इस वजह से इनकी प्रॉब्लम ये आ गई है। सुपर फाइन पर्टिकुलेट मैटर एज स्मॉल एज 20 times टू स्किन पोर पेनिट्रेट और स्किन क्रिएट एडवर्स फंक्शनिंग ऑफ स्किन इलास्टिसिटी काजिंग डार्क स्पॉट एंड रिंकल्स। ये जो मेलेनोमास वगैरह जो क्रिएट होते हैं हमारी स्किन के ऊपर, मोल्स, ये मोल्स का भी इन्हीं की ही देन होती है, ये ग्रेजुअली अपना जो है इंटरनल इनका जब ज़्यादा प्रोवोकेशन होता है तो आगे जा करके ये इसके विभिन्न रूप पैदा हो जाते हैं, जैसे कैंसर भी हो जाते हैं। तो माइक्रोस्कोपिक सूट्स इन स्मोक आल्सो एड लाफर लाइंस, जो मैंने लेफ्ट आपके जो
सबसे नीचे की फोटो में जो आप देख रहे हैं, प्रोटेक्शन ऑफ स्किन फ्रॉम अलाइड यूवी रेडिएशन से भी इनका, उनसे भी इनको बचाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है थ्रू सनस्क्रीन्स। CVDs बहुत बड़ा कारण बन रहा है एयर पोल्यूशन का। एयर पोल्यूशन अफेक्ट्स द फंक्शनिंग ऑफ लंग्स, रिजल्टिंग इन सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिशियस ब्लड फ्रॉम टू द हार्ट। दिस बियर्स एडवर्स इफेक्ट्स सच एज इन्फ्लेमेशन इन वेंट्रिकल्स, आर्टरीज, ब्लॉकेज एटसेट्रा, लीडिंग टू वेरियस प्रॉब्लम्स नोन एज कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस, विच में इंक्लूड वीक हार्ट, कार्डियोमायोपैथी, थिकनिंग एंड स्टिफनिंग ऑफ हार्ट मसल्स। जैसे हार्ट के मसल्स आपके कमजोर होंगे, जल्दी से उसमें इन्फेक्शंस पैदा जल्दी हो जाएंगे, ज़्यादा प्रॉब्लम्स उसी से ही क्रिएट होंगी। हार्ट इन्फेक्शंस इन आउटर लेयर एंड मिडल लेयर एंड इनर लेयर ऑफ मेम्ब्रेन नोन एज एंडोकार्डियम। इन्हीं में ही ज़्यादा इन्फेक्शंस तीनों लेयर्स में, जैसे इसके अलग अलग सिम्टम्स होंगे और वो ज़्यादा कारण बन जाता है विभिन्न प्रकार की बीमारियों के। एबनॉर्मल हार्ट बीट नोन एज अरिथमिया, विच आर नॉर्मली आइदर गो फास्ट और स्लो हार्ट बीट, विच लीड्स टू चेस्ट पेन एंड फेंटिंग। आदमी का रंग एकदम से पीला पड़ना शुरू है, जैसे जैसे जो है ये इसमें धड़कन कम होगी या ज़्यादा होगी तो इसका एकदम से एटमोसफेयर होता, ये पोल्यूशन के कारण ही है। ये टेम्परेरी इमीडिएटली फेसेस में आपको ज़्यादा महसूस होता है, लेकिन जब लॉन्ग रन में इसका इफेक्ट ज़्यादा देर तक होता है पोल्यूशन में, तो उसके इम्पैक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाते हैं। तो इसलिए जो है शॉर्ट टर्म एक्सपोजर एंड लॉन्ग टर्म एक्सपोजर में अपना डिफरेंसेस डेफिनेटली हैं और वो बहुत ज़्यादा भयानक रूप ले लेते हैं। ओके, नाउ दिस वी आर मूविंग इन सच एन एटमोसफियर, इन आवर लाइफ इज मोल्डेड इन सच ए एटमोसफियर, द RSPM respirable suspended particulate matters can't be prevented, but certainly we can control this, we can limit this to certain extent. In what way? By checking some sources. In what way? Eliminating to considerable extent. Not we can't control it fully, we can't eliminate it fully, but fossil fuels by switching over to alternate sources, that is known as automobile sector and industrial sector. Coal-based power plants, we have to switch it over from fossil fuel to electrical systems and other type of environmental friendly fuels like auto LPG. This is emitting much less hydrocarbons in comparison to other fossil fuels. Now, using equipments for collecting and destroying, like cyclone settlers in industries, gravitational setting chambers, electrostatic precipitators, fabric filters, scrubbers, etc. We can, through these, if we go on adopting our rules regulation very strictly in the industry, we can definitely have a check on it, with the result our pollution in the atmosphere can be checked to a major extent. And another controlling factor is reforestation. As I have told earlier, that reforestation is an urgent need of time. It is warranted by one and all through social organizations to come up in such a way so that everybody feel himself concerned with the environment. Waste management should take effective steps to check. There are many such type of recalcitrant factors which need a checking. So, the Journal of Investigative Dermatology confirmed that women living in urban and rural environment over 24 years found that exposed to increased pollution had more dark spots. जो ladies जो हैं, जो indoor में indoor pollution से जो affected होती हैं, गांव में जो ज़्यादा रहती हैं, गांव के लोग जो है ज़्यादा उनमें ये
एक्सपेरिमेंट किया गया है 24 साल के बाद, ये देखा गया है कि उनके जो चेहरे के ऊपर स्पॉट्स जो है, स्पॉट्स भी ज़्यादा पाए गए और रिंकल्स भी बहुत ज़्यादा पाए गए, जबकि वातावरण वहाँ पे वैसे ही ठीक है, लेकिन इंटरनल एटमॉस्फियर बहुत ज़्यादा वैसा है, इंडोर पोल्यूशन इतना ज़्यादा होता है, जैसे स्टोव चलाते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ज़्यादा एक्सेसिव जनरेट होती है, गाड़ियां वैसे नहीं चल रही तो घर में दूसरे तरीके के पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हैं, तो इन चीज़ों को चेक रखना। बस सिर्फ आप ये ना कहें कि सूरज की धूप से या गाड़ियों से, ऊपर के वातावरण पहाड़ों में देखा जाए तो पहाड़ों में दूसरे और वातावरण को साफ करना और अपने आसपास की ग्रीनरी को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसके लिए सबसे ज़्यादा 3-4 स्टेप्स जो मैंने सजेस्ट किए हैं, नंबर 1, अपना चेहरे को रोज अच्छी तरह से जितना कोशिश करो 3-4 बार 5 बार अच्छी तरह से धो, ताकि जो एक्सपोज्ड पोर्शन है हमारा बॉडी का उसके ऊपर इसका इफेक्ट कम हो, जो सस्पेंडेड पर्टिकुलेट मैटर जो एटमॉस्फेयर में है उसकी वजह से हमारे जो बॉडी के नंगे हिस्से हैं जैसे मुंह है, हाथ हैं, बाजू हैं, इन ऑर्डर टू प्रिपेयर द स्किन फॉर रेडियंस यूज माइल्ड क्लींसर फॉर ऑयली स्किन्स, थोड़े बहुत कोई आप क्रीम वगैरह का भी इस्तेमाल करें जिससे आपका प्रोटेक्शन ज़्यादा रहे। ईट एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड्स लाइक ब्लूबेरीज, लीफी ग्रीन्स एंड बीन्स एट्सेट्रा, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल रोल अदा करती हैं हमारी बॉडी को, जो गलत जो एलिमेंट्स जो बॉडी में हवा के थ्रू हो गया उसके द्वारा पैदा होने वाली बीमारियों से लड़ने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी शक्ति का इससे प्रदर्शन होता है। नाउ द थर्ड वन इज यूज सनस्क्रीन। जो सनस्क्रीन जो मार्केट में अवेलेबल हैं, सन प्रोटेक्शन फैक्टर्स SPF 15 हो, SPF 30 हो, 45 हो, इनका आप यूज़ करें ताकि धूप से भी आपका बचाव प्रॉपरली हो सके। इसके अलावा आप और भी कुछ कर सकते हैं, जैसे आप एटमॉस्फेयर में, ओपन एटमॉस्फेयर में आप देखें, जैसे गार्डन्स वगैरह में, गार्डन्स की हमारी हालत यह है कि गार्डन्स में आप देख रहे हैं दो बुजुर्ग लोग घूम रहे हैं और एनवायरनमेंट कितना ख़राब है, उनका घूमना बेकार है। वियर इन सच एन एटमॉस्फेयर इवन अपना मास्क वगैरह पहन करके, और कोशिश करें कि यू ट्राई टू हैव मॉर्निंग और इवनिंग वॉक इन सच एन गार्डन विच इज़ अबे एटलीस्ट 200 yards फ्रॉम दी मेन roads, जो 200 मीटर से दूरी पे होगा उसका जो पोल्यूशन होगा वो काफ़ी ज़्यादा डाइल्यूट होगा, और बावजूद उसके आप अच्छी किस्म के मास्क N95 और या N99 का इस्तेमाल करें, फुल स्लीव्स की बाजू का शर्ट पहनें, कोशिश करें कि लेडीज़ भी जो हैं अपना स्कूटर वगैरह इस्तेमाल करते या बाहर जाते हुए जो हैं इनका बाजू वगैरह को, चेहरे को ढक के रखें। अच्छा, और स्टीम जो स्टीम का जो फेस, स्टीम से आप फेस को साफ करें, यूकलिप्टस ऑयल जरा सा 2-3 ड्रॉप डाल करके भी उसकी अगर आप स्टीम लेते हैं तो बहुत फ़र्क पड़ता है। पर्सनल हाइजीन का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, एंड मोर सो अवॉइड 2-व्हीलर्स एंड ऑटो रिक्शास, प्रिफर कार पूल और पब्लिक ट्रांसपोर्ट। अगर एक बस में जाने का मतलब ये है कि आपके साथ 50 स्कूटर जा रहे हैं, एक बस का मतलब ये है आप 50 आदमी काम कर रहे हैं, जा रहे हैं उसमें, और 50 स्कूटर को आप अवॉइड कर रहे हैं, तो ट्राई टू अवॉइड स्कूटर और व्हाट यू कॉल दिस ऑटो रिक्शा, उसकी जगह पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अवेल करें। लिमिट आउटडोर एक्सपोजर, जहाँ ज़रूरत हो वहीं आप उसका, अपने ऑटोस का, अपने ऑटो व्हीकल्स का इस्तेमाल करें। ईट हेल्दी एंड प्लेंटी ऑफ लिक्विड्स, आप जो है हेल्दी खाना खाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड लें। एड जगरी इन वार्म वाटर, तुलसी, लेमन, ये आजकल गाँव वगैरह में बहुत ज़्यादा है, आप इसका भरपूर इस्तेमाल करेंगे, जैसे तुलसी का, नींबू पानी का, अदरक वगैरह का, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही पोल्यूशन के प्रभाव को कम करने में सहायक सिद्ध होते हैं।